जैसे कि आप सभी को मालूम है कि हर साल की भांति इस साल भी 14 अप्रैल डॉक्टर भीमराव अंबेडकर की जयंती मनाई जाएगी। जय भीम दोस्तों। जय जय भीम, जय जय भीम। और एक बात हमारी कान खोलकर सुन लो, तुम हमारे सामने कल भी बच्चे थे और आज भी बच्चे हो और रहोगे और रहोगे। मुलायम मुलायम हम इज्जत से जीते हैं और सम्मान के लिए मरते हैं। अरे हम इज्जत के लिए जीते हैं और सम्मान के लिए मरते हैं, क्योंकि हम अम्बेडकरवादी हैं, झूठे समझौते नहीं करते। मुलायम कलम उठाई तो इनकलाब बन गया। भीमराव अंबेडकर नाम खुद जवाब बन गया। वजीर बने, अरे न राजा बने न वजीर बने, भीमराव तो सीधे जनता की तकदीर बने।